ये एक ऐसी मशीन जो कि गाड़ी के इंजन में इस्तेमाल होने वाले गियर को बनाने का काम करती है। दरअसल से गियर हविंग मशीन कहते हैं, जिससे ऐसे मशीन के गियर को बनाया जाता है, जिसमें सबसे पहले मशीन में वर्क पीस को फिक्स करते हैं, जिसके बाद मशीन को चालू किया जाता है, जिससे मशीन चलने लगती है। फिर मशीन का ये हब कटर आगे और पीछे मूव करके वर्क पीस को शेप देता है, जिससे वर्क पीस कटने लगता है। जिसके बाद वर्क पीस को ठंडा रखने के लिए और वर्क पीस के शेप को खराब होने से बचाने के लिए उसमें कंटिन्यू ऑयल गिरता रहता है, जिससे वर्क पीस एक परफेक्ट शेप में बनता है। और कुछ मशीनों में इस ऑयल की जगह कूलेंट का भी इस्तेमाल करते हैं।